एक बार इस बिना अकल के रावण को देखो। वीडियो में हमारे भगवान श्री राम के बारे में क्या अनाप शनाप बोल रहा है। अगर हम थोड़ी देर के लिए मान भी ले कि नहीं राम था, तो राम में कोई अच्छाई नहीं है। उसका मैं 2-3 उदाहरण बताता हूँ। हम कह रहे हैं, लेकिन लोग तो उन्हें पुरुषोत्तम बताते हैं। वही मैं कह रहा हूँ, पुरुषोत्तम राम नहीं है। पुरुषोत्तम जो है वो रावण है। किसी की बहन को अगर छेड़ा जाए, यहाँ इतने लोग करे हैं, अगर किसी की बहन को छेड़ा जाए, कौन ऐसा भाई है कि अपनी छेड़ी हुई बहन का बदला नहीं लेगा? बिल्कुल सही, बताइए। बहुत अच्छा। रावण की बहन को, सुपर्णखा को राम ने छेड़ा। राम से उसने प्रस्ताव रखती है कि मैं शादी करूंगी। राम मना कर देते हैं कि मैं शादीशुदा हूँ, लक्ष्मण से पूछ लो। लक्ष्मण के पास जाती है। तो मेरा ये सवाल है कि जब एक ही मंडप में एक ही जगह चारों भाइयों की राम की शादी हो गई थी, तो राम ने झूठ क्यों बोला कि लक्ष्मण के पास चले जाओ? वो मना कर देते कि नहीं, मेरे चारों भाइयों की शादी हो गई, मैं शादी नहीं करूंगा। बात खत्म हो जाती। झूठ बोला पहली बात। तो झूठा आदमी पुरुषोत्तम नहीं हो सकता है। ठीक। अरे बिना अकल के भैंस, बिना अकल का रावण एक बार रामायण देख या पढ़ लेता तो समझ में आता कि शूर्पणखा का नाक क्यों काटा गया था। जब शूर्पणखा भगवान श्री राम के सामने अपने विवाह का प्रस्ताव रखती है तो भगवान श्री राम बोलते हैं कि माफ कर दीजिए देवी, मैं विवाहित हूं, मेरी पत्नी मेरे साथ है, मैं विवाह नहीं कर सकता दोबारा। मेरा अनुज लक्ष्मण, उससे जाकर पूछो, शायद वो कर ले। तो उससे पूछती है। पूछने के बाद लक्ष्मण जी बोलते हैं कि मुझे माफ कर दीजिए देवी, मैं पहले से विवाहित हूँ, मैं दोबारा विवाह नहीं कर सकता क्योंकि मेरी पत्नी घर में है। तो ये बोलने के बाद शूर्पणखा को आ जाता है क्रोध। क्रोधवश तो भगवान श्री राम के पास फिर जाती है कि तुम जानते हो ना मैं किसकी बहन हूँ? त्रिलोक विजेता रावण की बहन हूँ। मुझे ना करने का मतलब है अपने मृत्यु को आमंत्रण करना। फिर भी भगवान श्री राम विनम्रता से समझाते हैं कि मुझे माफ कर दीजिए देवी, मैं विवाह नहीं कर सकता। तो क्रोधित होकर शूर्पणखा माता सीता को मारने जाते रहती है। तो ऐसा कौन सा देवर है जो कि अपने मां समान भाभी को अपने समक्ष मरता हुआ देखना चाहेगा? बताओ। इसलिए बोलते हैं किसी के बारे में कुछ बोलने से पहले थोड़ा जान लो, पढ़ लो। बिना अकल के भैंस